हाय गाइस, आपका स्वागत है टीएनजी रिव्यू चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज हम करने वाले हैं कंप्लीट ऑडियो टेस्टिंग हमारे वीवो के एक लेटेस्ट डिवाइस की, वीवो U20 की। अगर आपको इस डिवाइस की अनबॉक्सिंग या बाकी की टेस्टिंग देखनी हो तो उन सब के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। अब आइए फटाफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आज के इस वीडियो में हम इस डिवाइस का कंप्लीट ऑडियो टेस्ट करेंगे, मतलब कि हम एक एक चीज को टेस्ट करेंगे कि स्पीकर का आउटपुट कैसा है, ईयरपीस का आउटपुट कैसा है। उसके साथ हम देखेंगे कि AKG के ईयरफोन्स जो मैं यूज करती हूँ हर एक अपनी टेस्टिंग में, ऑडियो टेस्टिंग में, उसमें हमें साउंड कैसी मिलती है, हेडफोन्स में साउंड कैसी मिलती है, ब्लूटूथ ईयरफोन्स में साउंड कैसी है और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी कैसी है, साथ ही स्पीकर के साथ हमें कैसा आउटपुट मिलता है। सो पूरा ऑडियो टेस्ट मिलेगा आपको इस वीडियो में, तो पूरा देखिएगा वीडियो को। और अगर वीडियो यूजफुल लगे, पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टेस्ट कर लेते हैं हम इसके स्पीकर का आउटपुट। सारी टेस्टिंग में हम एक ही म्यूजिक फाइल को यूज करेंगे और ये मैंने कर दिया इसे प्ले। हाईएस्ट रेटिंग आई है 105 तक और 9900 होती है हमारी एवरेज। तो आपको स्पीकर से आउटपुट भी एकदम ऑसम वाला मिलेगा। आप गेम्स को, वीडियोस को बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे स्पीकर के थ्रू भी। अब इसके बाद हम इसके ईयरपीस के आउटपुट को भी टेस्ट कर लेते हैं कि कॉलिंग के टाइम पे आपको कैसी आवाज मिलेगी, कैसी साउंड मिलेगी। उसके लिए मैंने डिवाइस के अंदर कर दी है कॉल। तो आप देख सकते हैं कि हमारी हाईएस्ट रीडिंग आई है 79 तक, मतलब एक्चुअल में 65 के आसपास हमारी एवरेज होती है। तो आपको बहुत ही बढ़िया साउंड मिलेगी इसके ईयरपीस के थ्रू। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे ईयरफोन की टेस्टिंग, लेकिन बॉक्स के अंदर हमें ईयरफोन्स नहीं मिलते हैं। सो अब हम टेस्ट करेंगे मेरे AKG के ईयरफोन्स के साथ, जो कि मैं स्टैंडर्ड यूज करती हूँ हर टेस्टिंग में। अब हम हर किसी के अंदर ऑडियो टेस्टिंग जो करेंगे वो 3 साउंड लेवल पे करेंगे, 50% पे, 75% पे और फिर 100% पे, देखने के लिए कि कैसी हमें साउंड मिलती है, कितना हमारी आवाज फटती है या क्लीन आती है। सो स्टार्ट कर रही हूं मैं 50% से। पे काफी अच्छी आवाज आ रही है, मतलब कम तो है लेकिन म्यूजिक एकदम बढ़िया वाला लग रहा है। मैं इसको 75% कर रही हूं। बढ़िया साउंड आ रही है 75% पे भी, बाहर का शोर आपको सुनाई नहीं देगा। और ऐसे जैसे कि कुछ लोग होते हैं जो बहुत देर के लिए म्यूजिक सुनते हैं, काफी ज्यादा जैसे ट्रेवल करते हुए सुनते हैं, उनके लिए मेरे को लगता है ये बेस्ट साउंड रहेगी, क्योंकि बहुत ज्यादा तेज नहीं है लेकिन आपको बढ़िया साउंड मिल रही है, आवाज फट नहीं रही है और उसके साथ बाहर का शोर भी पूरा कैंसिल हो जाएगा। अब 100% करके देखते हैं। काफी तेज हो गई है। जो बहुत ज्यादा लाउड म्यूजिक सुनते हैं उनको तो 100% पे एकदम मजा आ जाएगा, आवाज बिल्कुल भी नहीं फटेगी, बढ़िया आपको म्यूजिक सुनने को मिलेगा। और बाहर का शोर तो 75 पे कैंसिल हो गया, तो 100% पे तो बिल्कुल नहीं आएगा। सो इसके अंदर हमें ऑडियो आउटपुट बहुत ही ऑसम वाला मिल रहा है। अब हम नेक्स्ट टेस्टिंग कर लेते हैं। अब हम करेंगे हेडफोन्स की टेस्टिंग। ये मेरे स्कल कैंडी के हेडफोन्स है H2। इसके साथ हम वायर यूज करेंगे। आगे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हम मेरे ब्लूटूथ ईयरफोन्स के साथ यूज करेंगे। सो स्टार्ट करेंगे वैसे ही 50% से। इस पे भी 50% पे अच्छी साउंड मिल रही है, अच्छा म्यूजिक मिल रहा है, पर बाहर का शोर आएगा। तो 75% कर रहे हैं। ये बढ़िया साउंड आ रही है 75% पे, अच्छा म्यूजिक आ रहा है। हालांकि जो हमारे AKG के ईयरफोन्स के साथ था, मतलब उसका तो बहुत ही बढ़िया था, इसका हम अच्छा कह सकते हैं, मतलब एवरेज से ऊपर वाला अच्छा। अब मैं 100% कर रही हूं। बहुत तेज। हंड्रेड % पे आप बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे। हेडफोन्स के साथ भी एकदम बढ़िया वाला म्यूजिक सुनने को मिल रहा है, बाहर की आवाज पूरी कैंसल आउट हो गई है और मजा आ रहा है। मतलब इसके साथ भी मजा आया था, इसके साथ भी पूरा मजा आ रहा है।
अब आगे देखते हैं मजा आगे हमारा बढ़ता है या कम होता है। अब हम ट्राई करेंगे मेरे ईयरफोन्स को, जो मेरे ब्लूटूथ ईयरफोन्स हैं, ये Sennheiser के ब्लूटूथ ईयरफोन्स हैं। सो इनको टेस्ट करके देख लेते हैं। पहले मैंने कनेक्ट कर लेती हूँ। सो स्टार्ट करेंगे 50% वॉल्यूम से। ओके कहेंगे, मतलब ज्यादा अच्छी आवाज नहीं आ रही है 50% पे, म्यूजिक भी कम आ रहा है, तो मतलब थोड़ी सी दबी हुई लग रही है, ज्यादा दबी हुई नहीं। तो अब मैं 75% कर रही हूं। आवाज बड़ी तो है लेकिन अभी 75% के हिसाब से इतनी अच्छी वाली नहीं हुई है। 100% करके देखते हैं। थोड़ा 75% पे अगर ज्यादा शोर होगा आपके पीछे तो आपको सुनाई देगा। 100% करके देखते हैं। इसके 100% पे म्यूजिक बढ़िया हो गया, एकदम अच्छी क्लियर आवाज आ रही थी। लेकिन अभी भी जैसे इन दोनों के अंदर एकदम ऑसम वाली तेज आवाज आ रही थी वैसे ही नहीं आ रही है, लेकिन ओके कह सकते हैं आप 100% के हिसाब से। मतलब ब्लूटूथ ईयरफोन्स के अंदर हमें एक्चुअल में ऑडियो क्वालिटी जो है वो एवरेज मिल रही है। सो आगे बढ़ते हैं। अब हम ब्लूटूथ कनेक्टिविटी चेक कर लेते हैं। मैं डिवाइस को दूसरे रूम में रख कर आऊंगी और देखूंगी कि म्यूजिक क्रैश करता है या नहीं। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी बहुत ही सॉलिड है। मतलब मैंने पहले दूसरे रूम में रखा था डिवाइस और मैं वापस आई और उसके बाद रूम भी बंद कर दिया है और मेरी फ्रेंड थोड़ा और दूर ले गई है इसको डिवाइस को, लेकिन अभी भी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी एकदम सॉलिड वाली मिल रही है। तो उसमें तो आपको एकदम मजा ही आ जाएगा। अब मैं उसको वापस लेकर आती हूँ, फिर हम इसको कनेक्ट करते हैं मेरे स्पीकर के साथ। सो स्टार्ट करते हैं 50% वॉल्यूम से। %50 पे ओके आवाज है। 75% कर रही हूं मैं। %75 पे छोटी मोटी पार्टी करने के लिए अगर आप इसको यूज करेंगे तो आपको अच्छी साउंड मिल जाएगी। अब 100% करके देखते हैं। पे एकदम मजेदार वाली साउंड आ रही है। सो ये था हमारा कंप्लीट ऑडियो टेस्ट Vivo U20 का, जिसके अंदर हमें पता चला है कि आपको बढ़िया ऑडियो क्वालिटी मिलती है। चाहे हम स्पीकर की बात करें, ईयरपीस की बात करें, या फिर आप इसके साथ AKG की ईयरफोन्स लगाएं या हेडफोन्स लगाएं, या फिर आप इसके साथ स्पीकर कनेक्ट करें। आपको जो हमारा ब्लूटूथ ईयरफोन्स है उसके अंदर भी एवरेज साउंड मिल जाता है, मतलब बुरा नहीं है। सो ओवरऑल देखा जाए तो एक्चुअल में ऑडियो आउटपुट जो आ रहा है हमारे Vivo U20 का वो काफी अच्छा निकल के आ रहा है। सो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। मैं जल्द वापस आऊंगी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।